सभी कान खोल कर सुन लो। राजकुमारी वाकई खूबसूरती और तहजीब की मिसाल होगी, सभी को बहुत प्यारी होगी। लेकिन इसकी 16वीं साल की राह पर सूरज डूबने से पहले एक चरखे पर लगी तकली इसकी उंगली में चुभ जाएगी और इसे मौत जैसी नींद सुला देगी। मैनिफिसेंट, ऐसा मत करो, मैं भीख मांगता हूँ। अच्छा तो ठीक है फिर। राजकुमारी जरूर नींद से जाग सकती है, लेकिन सिर्फ एक सच्चे प्यार वाली किस से। मैं माफी नहीं मांगूंगी, क्योंकि जो मैंने किया वो माफी के लायक नहीं। और मेरी बच्ची, तुमने मुझे सच्चे प्यार का मतलब सिखाया और आज वही प्यार मैंने खो दिया। हेलो परिमा। हेलो बेटी।